छात्र की मौत के विरोध में आज उड़ीसा बंद करेंगे विपक्षी दल। सरकार ने सभी कलेक्टरों और पुलिस अधीक्षकों को दिए निर्देश, कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए उठाएं एहतियाती कदम। सरकार साफ तौर पर कह रही है। आपको बता दें, कांग्रेस और वामपंथी दलों द्वारा उड़ीसा बंद का ऐलान, 12 घंटे तक बंद का ऐलान जो है वो किया गया है। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं उड़ीसा में, जहां पर छात्रा की मौत के विरोध में आज उड़ीसा बंद करेंगे विपक्षी दल। साथ ही आपको बता दें कि सरकार ने सभी कलेक्टरों और पुलिस अधीक्षकों को निर्देश दिए हैं कि देखिए, कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए जो भी एहतियाती कदम होते हैं उसको उठाएं। सरकार ने साफ तौर पर देखिए ये जो बात है वो कही है। आपको बता दें, कांग्रेस और वामपंथी दलों द्वारा आज उड़ीसा बंद का ऐलान किया गया है और 12 घंटे तक जो है ये पूरा बंद रहने का ऐलान जो है विपक्षी दल द्वारा किया गया। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां पर छात्रा की मौत के विरोध में आज उड़ीसा बंद का ऐलान विपक्षी दलों द्वारा। गृह मंत्री अमित शाह का जयपुर दौरा, आज राजस्थान को देंगे कई सौगातें। अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता वर्ष 2025 के मौके पर कार्यक्रम में होंगे शामिल। 2386 माइक्रो एटीएम का करेंगे वितरण। सहकार और रोजगार उत्सव को भी करेंगे संबोधित। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां आज जयपुर के दौरे पर गृह मंत्री अमित शाह रहने वाले हैं। साथ ही राजस्थान को कई सौगातें जो हैं वो अमित शाह आज देते हुए नजर आ सकते हैं। अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता वर्ष 2025 के मौके पर कार्यक्रम में होंगे शामिल। साथ ही 2346 माइक्रो एटीएम का भी करेंगे वितरण और सहकार और रोजगार उत्सव का भी करेंगे संबोधित। तो बड़ी खबर आपको गृह मंत्री अमित शाह से जुड़ी भी बता रहे हैं, जहां आज राजस्थान के राजधानी जयपुर के दौरे पर आज वो रहने वाले हैं। साथ ही राजस्थान को कई सारी सौगातें जो हैं वो आज गृह मंत्री की ओर से दी जा सकती हैं। साथ ही अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता वर्ष 2025 के मौके पर देखिए कार्यक्रम में शामिल होंगे और इसी बीच 2346 माइक्रो एटीएम का भी वितरण जो है उनकी ओर से किया जाएगा और सहकार और रोजगार उत्सव को भी संबोधित वो करेंगे आज। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का चंदौली जिले का दौरा आज। आपको बता दें, सीएम योगी करेंगे पौधारोपण। साथ ही कलेक्ट्रेट में विकास कार्यों और कानून व्यवस्था की भी होगी समीक्षा। सीएम के दौरे को लेकर प्रशासन पूरी तरह से सक्रिय। सभागार कक्ष में 2 घंटे की मीटिंग लेंगे सीएम योगी। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज जो है चंदौली जिले के दौरे पर रहने वाले हैं, जहां पर सीएम योगी आज पौधारोपण करेंगे। साथ ही आपको बता दें, कलेक्ट्रेट में विकास कार्य और कानून व्यवस्था की भी समीक्षा बैठक करेंगे और सीएम योगी के दौरे को लेकर प्रशासन पूरी तरह से सक्रिय और सतर्क है, जहां पर सभागार कक्ष में 2 घंटे की मीटिंग भी सीएम योगी की ओर से ली जाएगी। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, फिर से एक बार बताते चलें कि आज देखिए यूपी के चंदौली जिले का दौरा जो है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का रहने वाला है, जहां पर आज जो है पौधारोपण तो किया ही जाएगा उनके द्वारा, लेकिन साथ ही कलेक्ट्रेट में जो विकास कार्य और कानून व्यवस्था है उनकी भी समीक्षा बैठक जो है योगी आदित्यनाथ लेते हुए नजर आ सकते हैं। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी का हरिद्वार दौरा आज दोपहर 3:30 बजे से पहुंचेंगे हरिद्वार, जहां पर कांवड़ यात्रियों के सम्मान कार्यक्रम में होंगे शामिल। ओम पुल पर होगा कार्यक्रम का आयोजन। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, कांवड़ यात्रा चल रहा है। इसी बीच उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी आज हरिद्वार दौरे पर हैं और आपको बता दें दोपहर 3:30 बजे हरिद्वार पहुंचेंगे और कांवड़ यात्रियों के सम्मान कार्यक्रम में शामिल होंगे और साथ ही ओम पुल पर जो है ये पूरा कार्यक्रम आयोजित होने वाला है। तो बड़ी खबर आपको फिर से एक बार बताते चलें कि उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कांवड़ मेले के अवसर पर आज जो है हरिद्वार पहुंचेंगे। धर्मनगरी हरिद्वार में जो है कार्यक्रम में शिरकत लेंगे और देखिए कांवड़ यात्रियों के सम्मान कार्यक्रम में जो है वो शामिल होंगे। दोपहर 3:30 बजे हरिद्वार पहुंचेंगे और आपको बता दें कि ओम पुल जो है उस पर कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। तो फिर से आपको एक बार बताते चलें, क्योंकि कांवड़ यात्रा जो है वो चल रही है, सावन का महीना शुरू हो चुका है। इसी बीच मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी भी एक्टिव मोड में नजर आ रहे हैं और उत्तराखंड के मुख्यमंत्री आज हरिद्वार दौरे पर हैं। दोपहर 3:30 बजे जो है हरिद्वार पहुंचेंगे। साथ ही आपको बताते चलें कि जो कांवड़ यात्रियों के सम्मान कार्यक्रम है उसमें शिरकत नहीं करेंगे और साथ ही ओम पुल पर जो है ये पूरा कार्यक्रम आयोजित आज किया जाएगा। नंदा देवी पर्वत को पर्वतारोहण के लिए खोलने की तैयारी। भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन ने पर्यटक सचिव को भेजा प्रस्ताव। वन विभाग के सहयोग से पर्यटक विभाग बना सकता है प्रस्ताव। खबरें सामने आ रही हैं। आपको बता दें 1983 के बाद से नंदा देवी शिखर पर पर्वतारोहण पर रोक है, यानी कि बैन है। उसके बाद अब जो है फिर से खोलने की शुरुआत की जा रही है। आपको बता दें नंदा देवी पर्वत को पर्वतारोहण के लिए खोलने की तैयारी। भारतीय पर्वतन फाउंडेशन जो है उसने देखिए पर्यटक सचिव को जो है यहाँ पर नोटिस भेजा है। आपको बता दें एक बार फिर से कि भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन की ओर से सचिव को जो है यहाँ पर्यटक सचिव को नोटिस भेजा गया, जिसके बाद वन विभाग और पर्वतारोहण फाउंडेशन की ओर से मिलकर कहीं ना कहीं देखिए जो है एक जो है प्रस्ताव तैयार कर सकता है पर्यटक विभाग। जो खबरें सामने निकल कर आ रही हैं, आपको बता दें 1983 के बाद से नंदा देवी शिखर पर पर्वतारोहण पर रोक है, जिसके बाद अब यह फैसला लिया गया है कि हो सकता है इसको खोल दिया जाए, जिसके लिए पर्वतारोहण
फाउंडेशन द्वारा पर्यटन सचिव को यहां पर नोटिस भेजा गया। फिर से आपको बताते हैं एक बार कि देखिए नंदा देवी पर्वत को पर्वतारोहण के लिए खोलने के लिए तैयारी जो है वो कहीं ना कहीं यहाँ दिखते हुए नजर आ रही है। और भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन ने पर्यटन सचिव को इसके बाद नोटिस भेजा और वन विभाग के सहयोग से पर्यटक विभाग यहाँ पर प्रस्ताव बना सकता है। फिलहाल के लिए मेरे साथ इतना ही, लेकिन बाकी हर छोटी बड़ी खबर के लिए आप देखते रहिए सिर्फ टहलगाड़ी।